टायर भी ढवान जाना रे भाई कहते अपने तेरे बारे जितना दिल्ली में जाम नहीं है इतना चली समुद्र नो टायर का छोटो और ट्रैक्टर है वो यू नए टायर का लगा दिए इसने चीने का ट्रैक्टर है वो हानी तू ये लेगा चलो है तो नहीं रहा किसी पलाई है चीने पलाई है क्या इस पर ले ला पछे आ याद रखो रे ये तो नहीं तो फिर हमने 13 की गलवा रखी उसमें तो 33 में तो यहाँ 12 की हाँ उसमें भी लाट के बराबर हो जाए इसमें गल जाए 4x4 का नहीं हो जाएगा देखिए जो यहाँ टायर लाए थे 4x4 में यहाँ 12 के सुखचान नाले में भी आए हैं अभी टायर जैक लगा दिया टायर खोल लेना अरे नए डाल लेंगे टायर बदलवा दी हाँ भाई क्या कहना तेरा ये कैमरे तो डरा है क्या भी रखे हो जो देखा है सर पकड़ सर मत दर्द हो रहा रे दवाई दवा के ले आस्ता लो भाई टायर तारो ना रे तारो भाई 100 रुपये पकड़ हो गया कंधे यार किस मानस के भरोसा छोड़ रखा था काम ला टायर दे कौन सा टायर था वो किस साइड का हो यू आओगा भाई रहने दो लो भी टायर होना रहे एक टायर तो गया फिट जरा लगा दी खोल दे आवे मेरा काम एक का तो होएगा था एक और होना है बाकी तकरीबन लगेगा देखो बाकी वॉशिंग करवा कर लुक चेक करवाऊंगे तेरे सब बस्ती बहुत चले काली कार बैठे कार विच मेरे चुन में जे यार ये बट खान दे पंगे जान जा लेंदे ਅਸੀਂ बैठे आ बिठाया बंदे उठने नहीं देंदे ओ गैंग साइन हत्था दा सिरो करता हत्था दा दिला उत्ते करेगा मुझे आओ बोड़वा कुजड़ा बहुत डूंगी आंकड़े लोकां दी अगे पिंगे मोले घुमदे मिंटो मिंट पत ना तू हस बल्ली केड़ा करदा तंग मैनू दस बल्ली साडे पैंट च आउंदी ना प्लस बल्ली करदा तंग केड़ा 10 बल्ली मैं तेरा जो तू हथिया दिया आओ पड़ के नी तैनू कदे बेल भेजना आओ दिल ते करलीब जो कराउन सिर ते जुत्ती पैरां दी बना ले जड़े बड़े वरी नी आओ लटक मेरा कहदा जितनी तू दुनिया काम मेरे कहदे तैनू जेल भेजना
भाई लो भी वॉशिंग चालू है अपने ट्रैक्टर की। लो भी दूगा ट्रैक्टर अपना चल गया आता है घर पुराने टायर लेकर वहाँ था दू गया। करके हर एक हथ फड़ ले अपनी किस्मत चंगी बलिए जिन्हें कोले आप खेत में आ गए थे तो वाकई एक बार आप तो लुक चेक करवा दूं। करो चेक लुक। हाँ बिल्कुल एक नंबर ट्रैक्टर लग रहा है भाई, देख लो इस कैमरे में देखो 0.5 में तो फिर दूर तक वो आओ लुक एक नंबर का कति बढ़िया हो गया। देखो ये पिछले टायर और चेंज करवाऊंगे इसके जल्द ही। कमेंट करके बताओ पिछले टायर कौन से लेगा मैं। ले रहे गर्मी में और आनंद आ रहा कति हैं आनंद खिसा पड़ा चा बच्चे में पानी। हाँ भाई और क्या विचार है तेरे नहाने के? मजा आ रहा और कति कति पानी में डबो दूं ना पानी मैंने डुबोइए ये तो मजा है गामा में ठंडा सारा था गामा में और पेड़ ला रखे हैं इतने केले स्विमिंग पूल भी सब है और कति मजा आया और 500 रुपये पर 400 रुपये का बिल नहीं बढ़ता है तो बच्चे का 1 रुपये बच्चा टुकड़ी लुआ दे फिर इसमें थोड़ा गदड़ा पानी हो गया पीछे मजा आ रहा था कति पीछे ना आए थे हो जाएगा रेत साफ हो जाएगा। ਮਿੰਟ ਪੱਟ ਨਾ ਤੂੰ ਹੱਸ ਬੱਲੀਏ ਕਿਹੜਾ ਕਰਦਾ ਏ ਤੰਗ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਬੱਲੀਏ ਸਾਡੇ ਮੈਟਰ 'ਚ ਆਉਂਦੀ ਨਾ ਪਲਸ ਬੱਲੀਏ ਕਰਦਾ ਏ ਤੰਗ ਕਿਹੜਾ ਦੱਸ ਬੱਲੀਏ ਮਾਮੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਹੜਾ ਜੋ ਤੂੰ ਹੱਥ ਆ ਗਿਆ ਆਉ ਫੜ ਕੇ ਨਹੀਂ ਤੈਨੂੰ ਕਦੇ ਬੇਲ ਭੇਜਣਾ ਆਉ ਦਿਲ ਤੇ ਕਰੀਬ ਚੁੱਕ ਰਾਉਣ ਸਿਰ ਤੇ ਜੁੱਤੀ ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਬਣਾ ਲੈ ਜਿਹੜੇ ਬਲੇ ਵਰੀ ਨਹੀਂ ਆਉ ਲੱਕ ਮੇਰਾ ਕਹਿੰਦਾ ਜਿੱਤਣੀ ਤੂੰ ਦੁਨੀਆ ਕੰਮ ਮੇਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਤੈਨੂੰ ਜੇਲ ਭੇਜਣਾ ਜੱਟ ਗੈਂਗ ਨਹੀਂ ਬਣਾਉਂਦੇ ਗੈਂਗਾ ਰਨ ਕਰਦੇ ਰੈਪ ਨੇ ਰੱਖਿਆ ਚੜਦੇ ਤੋਂ ਚੜਦੀ ਨਹੀਂ ਜਿੱਥੇ ਚੱਲਦੇ ਰਕਾਨੇ ਪੂਰੀ ਲਹਿਰ ਫੜਦੇ ਬੰਦੇ ਜਿਗਰੇ ਵਾਲੇ ਆ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਖੜਦੇ ਨਹੀਂ ਦਿਨ ਢਲਦੇ ਹੀ ਰੋਜ਼ ਸ਼ੁਰੂ ਦਿਨ ਬੱਲੀ ਕਿੰਨੇ ਟੱਕ ਨੇ ਪਿੰਡੇ ਤੇ ਨਾ ਤੂੰ ਗਿਣ ਬੱਲੀ ਹੋਇਆ ਪੈਲ ਕੋਣਾ ਕਰਦੇ ਨੂੰ ਚਿਰ ਬੱਲੀ ਮਿੰਟ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਖੋਲਦਾ ਏ ਸਿਰ ਬੱਲੀ ਉਹ ਲੱਕ ਮੇਰਾ ਕਹਿੰਦਾ ਜਿੱਤਣੀ ਤੂੰ ਦੁਨੀਆ ਕੰਮ ਮੇਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਤੈਨੂੰ ਜੇਲ ਭੇਜਣਾ ਉਹ ਪਹਿਲਿਆਂ ਦੇ ਲਈ ਆਈਫੋਨ ਰੱਖਿਆ ਦੂਜਿਆਂ ਲਈ ਰੱਖਿਆ